अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम मोहम्मद शहीराना है और मैं क्लास 10 में हूँ और मैं लाहौर में रहता हूँ एंड दिस इज़ माय फर्स्ट व्लॉग फ्रॉम लाहौर टू खानपुर डैम। और अभी लाहौर में 12:30 के करीब टाइम हो रहा है और हम 1:30 बजे यहाँ से लाहौर से खानपुर डैम की तरफ चले जाएंगे। तो फिर देख क्या रहे हैं आप लोग, शुरू करते हैं आज का व्लॉग। उसके बाद सुबह 5 बजे के करीब हम लोगों ने भेरा में ब्रेक लगाई और यहाँ से हमने अपनी पेट पूजा के बारे में सोचा और फिर हम लोगों ने सिंपली सूफी का रुख किया जहाँ से हमने अपनी पेट पूजा की। पेट पूजा तो अच्छी खासी हो गई थी लेकिन हमारी नीयत नहीं भरी, तो इसलिए हमने स्वीट टूथ का रुख किया। स्वीट टूथ की दुकान छोटी थी लेकिन उनकी चीज़ें काफ़ी अच्छी थी। वहाँ से मैंने शेक पिया और उसके बाद हम लोग वहाँ से रवाना हो गए। उसके बाद हम लोगों ने पिंडी में इस होटल में जाकर ब्रेक लगाई, यहाँ से नाश्ता किया और सीधा खानपुर डैम की तरफ रवाना हो गए। पिघले नीलम सा बहता हुआ ये समा, नीली नीली सी खामोशियां, न कहीं है जमीन न कहीं आसमां, सरसराती हुई टहनियां पत्तियां कह रही है कि बस एक तुम हो यहां, सिर्फ मैं हूं